আমি ভয়েস বিষয়ে কিছু ডিসকশন করিবা। তো পিলা আমার ভয়েস হলা কোন বাচ্য, ভয়েসর ওড়িয়া মিনিং হলা কোন বাচ্য। বাচ্য পিলা আমার কেতে দুই প্রকার, দেয়ার আর টু টাইপস অফ ভয়েস হচ্ছে আমার দুই প্রকার। একরে হলা কোন অ্যাক্টিভ ভয়েস এন্ড প্যাসিভ ভয়েস হলা। তো এটি দেখিবা কোন আমার অ্যাক্টিভ ভয়েস, একটিভ ভয়েস হচ্ছে পিলা আমার কোন না যে বাক্যরে কর্তা উপরে গুরুত্ব দিয়া যায়, যে বাক্যরে কর্তা উপরে গুরুত্ব দিয়া যায় তাকে আমি কোন অ্যাক্টিভ ভয়েস কহিবা হলা। তারপরে প্যাসিভ ভয়েস, যে বাক্যরে কর্ম উপরে, যে বাক্যরে কর্ম উপরে গুরুত্ব দিয়া যায় তাকে আমি কোন প্যাসিভ ভয়েস কহিবা হলা। তো অ্যাক্টিভ ভয়েস দেখিবা কোন অ্যাক্টিভ ভয়েস, অ্যাক্টিভ ভয়েস হচ্ছে না যে বাক্যরে কর্তা উপরে গুরুত্ব দিয়া যায়, যেপরি ভাত খায় হলা। এটা হলো আমার কোন অ্যাক্টিভ ভয়েসর এক্সাম্পল, মু ভাত খায়, মু হলা কিয়ে, মু হচ্ছে আমার কোন সবজেক্ট, খায় হলা আমার কোন ভর্ব, ভাত হলা আমার কোন অবজেক্ট হলা। তো এটি দেখিবা পিলা আমার ওড়িয়া সেন্টেন্সরে বা ওড়িয়া বাক্যরে কেমিতি থায়ে না সবজেক্ট প্লস অবজেক্ট প্লস ভর্ব, এইটা হলো আমার কোন ওড়িয়া সেন্টেন্স বা ওড়িয়া বাক্য হলো কমপ্লিট। তো এটি দেখিবা আমি কোন লিখিছু, এটি মু ভাত খায়ে হলা, আই ইট রাইস, আই ইট রাইস, আমি কোন জানিছিলে না অ্যাক্টিভ ভয়েসরে কোন কর্তা উপরে গুরুত্ব দিয়া যায়, ইয়ে হলো আমার কর্তা বা সবজেক্ট হলো। তারপরে আমি কোন জানিছিলে না ওড়িয়া সেন্টেন্স বা ওড়িয়া বাক্যরে কেমিতি থায়ে সবজেক্ট প্লস অবজেক্ট প্লস ভার্ব হলা। তো আপিলা আমার যেতবে ইংলিশরে আমি যেতবে ট্রান্সলেশন করিবা তো কিছু ডিফরেন্স আসে, কিপরি না আমি ওড়িয়ারে কোন জানিছিলে সবজেক্ট প্লস অবজেক্ট প্লস ভার্ব হলা। তো আমার ইংলিশরে কোন হব সবজেক্ট প্লস ভার্ব প্লস অবজেক্ট, সবজেক্ট প্লস ভার্ব প্লস অবজেক্ট, ইয়ে হলো আমার কোন ইংলিশ সেন্টেন্স হলা। তো এটি দেখো ওড়িয়া আউ ইংলিশ মধ্যরে, ওড়িয়া সেন্টেন্স আউ ইংলিশ সেন্টেন্স মধ্যরে ডিফরেন্স কোন রহিলা জানিপারল, ক্লিয়ার হলা। তো আমি কোন জানিছিলে অ্যাক্টিভ ভয়েসরে কোন কর্তা উপরে গুরুত্ব দিয়া যায় তাকে আমি কোন অ্যাক্টিভ ভয়েস কহিবা। তো অ্যাক্টিভ ভয়েস পুরা কমপ্লিট, এবার দেখিবা কোন প্যাসিভ ভয়েস। এবার দেখিবা আমার কোন প্যাসিভ ভয়েস, প্যাসিভ ভয়েস হলা। তো এটি দেখিবা প্যাসিভ ভয়েসের পিলা আমার কোন আসছে না যে বাক্যরে বা যে সেন্টেন্সরে কর্ম উপরে গুরুত্ব দিয়া যায় হলা, যেপরি মো দ্বারা ভাত খিয়া যায়, এটা হলো আমার প্যাসিভ ভয়েসর এক্সাম্পল, মো দ্বারা ভাত।
भात खिया जाए हैला। तो ये देखा कौन है इंग्लिश रे ना राइस इज इटेन बाय मी। एक्टिव वॉइस रे हमें कौन जानी थले ना कर्ता ऊपर गुरुत्व दिया जाए तो हमें फास्ट कर्ता को लिखलु हैला। तो ये हमर कौन हो पैसिव रे पैसिव रे हमें कौन जानी छु ना कर्म ऊपर गुरुत्व दिया जाए हैला। सेति पाए हमें मा फास्ट हमें कर्म कर्म को फास्ट लिखलु हैला। तो पैसिव वॉइस रे कौन मो द्वारा भात खिया जाए राइस इज इटेन बाय मी। एतक बुझीगला हैला। तो एबे देखिबा एक्टिव वॉइस एंड पैसिव वॉइस मधर किसी डिफरेंस आमे देखिबा हैला। तो एक्टिव वॉइस रा हमरो कोन गोटे सेंटेंस सब्जेक्ट प्लस भर प्लस ऑब्जेक्ट ये है आम कौन एक्टिव वॉइस रो सेंटेंस हैला। तो ये देखा पिला कौन एक्टिव वॉइस रो जेते बड़े आम पैसिव वॉइस करिबा हैला किछि परिवर्तन हेबो बा किछि चेंज हेबो। तो से चेंज गुड़ा को कौन कौन एबे देखिबा हैला। तो ये देख पिला एटा हैला आमर कौन गोटे सेंटेंस हैला सब्जेक्ट प्लस भार प्लस ऑब्जेक्ट। गोटे सेंटेंस रे सब्जेक्ट थाए ऑब्जेक्ट थाए एवं भार थाए हैला। तो एटा गोटे हैला आमर कौन सेंटेंस हैला। तो ये देखा कौन एक्टिव वॉइस रो सब्जेक्ट जीए पैसिव वॉइस रे सीए कौन बाय द्वारा ऑब्जेक्ट तैयारी हुए हैला। एक्टिव वॉइस रो एक्टिव वॉइस रो सब्जेक्ट जीए बाय बाय द्वारा कौन सब्जेक्ट तैयारी हुए हैला। कंप्लीट बुझीगला एक्टिव वॉइस रो सब्जेक्ट आम जिते बड़े आम एक्टिव वॉइस रु पैसिव वॉइस करिबा एक्टिव वॉइस रो सब्जेक्ट पैसिव वॉइस रे कौन बाय द्वारा ऑब्जेक्ट तैयारी हुए हैला। तो एबे देखिबा कौन एक्टिव वॉइस रे ऑब्जेक्ट जे थाए सीए कौन सब्जेक्ट हुए कौटी पैसिव वॉइस रे। एक्टिव वॉइस रो सब्जेक्ट जे पैसिव वॉइस रे कौन बाय द्वारा ऑब्जेक्ट हुए हैला। एक्टिव वॉइस रो ऑब्जेक्ट जे पैसिव वॉइस रे बाय द्वारा सब्जेक्ट हुए। कंप्लीट सब्जेक्ट कंप्लीट ऑब्जेक्ट कंप्लीट हैला। तो आमर रहिला कौन भार्व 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 माने हो से कौन क्रिया हैला। तो क्रिया रो केते चारोटा रूप भार्व रो केटा फॉर्म चारटा फॉर्म। तो से गुडी को कौन कौन एबे देखिवा भार माने हेउछ हमर कोन क्रिया क्रिया रो चारोटी रूप हैला। फर्स्ट रूप सेकंड रूप थर्ड रूप फोर्थ रूप बा आईएनजी रूप। भाव रो चारटी फॉर्म फर्स्ट फॉर्म सेकंड फॉर्म थर्ड फॉर्म एवं फोर्थ फॉर्म बा आईएनजी फॉर्म हैला। भाव आमर चारटी फॉर्म। तो ये देखा पिला कौन एक्टिव वॉइस रो
भार्ब जेउ फॉर्म रे थाउ फर्स्ट फॉर्म रे थाउ सेकंड फॉर्म रे थाउ कि थर्ड फॉर्म रे थाउ कि आईएनजी फॉर्म रे थाउ हैला हैला तो एठी देखिबा जदी एक्टिव वॉइस रे भाव फर्स्ट फॉर्म रे थाए ताहले हमरो कोन हेल्पिंग वर्ब कोन कोन लागे इज एम आर हैला एक्टिव वॉइस रे वर्ब जेउ फॉर्म रे थाउ फर्स्ट फॉर्म थाउ कि सेकंड फॉर्म थाउ थर्ड फॉर्म थाउ कि आईएनजी फॉर्म थाउ हैला जदी एक्टिव वॉइस रे वर्ब फर्स्ट फॉर्म रे होसी ताहले हमरो हेल्पिंग वर्ब कोन इज एम आर एई तीनोटा लागिवो हैला जदी एक्टिव वॉइस रे वर्ब सेकंड फॉर्म रे थाए हैला जदी एक्टिव वॉइस रे वर्ब सेकंड फॉर्म रे थाए ताहले हेल्पिंग वर्ब हमरो कोन वाज वाज एयर लागिवो हैला कंप्लीट जदी थर्ड फॉर्म एक्टिव वॉइस रो वर्ब जदी थर्ड फॉर्म रे थाए ताहले कोन बीन बी डबल ई एन बीन लागिवो हैला जदी फोर्थ फॉर्म रे थाए एक्टिव वॉइस रो वर्ब जदी फोर्थ फॉर्म रे थाए ताहले कोन बीइंग बीइंग लागे एतकी कंप्लीट एक्टिव वॉइस रो सब्जेक्ट जिए पैसिव वॉइस रे बाय द्वारा ऑब्जेक्ट हुए एक्टिव वॉइस रो ऑब्जेक्ट जिए पैसिव वॉइस रे सब्जेक्ट हुए तापर भाव रो चारोटी फॉर्म फर्स्ट फॉर्म सेकंड फॉर्म थर्ड फॉर्म एवं आईएनजी फॉर्म फर्स्ट फॉर्म हले कोन इज एम आर हेल्पिंग वर्ब लागिवो सेकंड रे हले वाच वेयर थर्ड रे हले बीन फोर्थ रे हले बीइंग हैला कंप्लीट तो एठी आ गुटे देखो पिला एक्टिव वॉइस रो एक्टिव वॉइस रो वर्ब एक्टिव वॉइस रो वर्ब जेऊं फॉर्म रे थाउ पैसिव वॉइस रे सब बेले कोन थर्ड फॉर्म रे आसे हैला आउ थरो कहू एक्टिव वॉइस रो वर्ब जिए वर्ब रो केटा फॉर्म चारटा फॉर्म रो जो फॉर्म रे थाउ पैसिव वॉइस रे सब बेले कोन थर्ड फॉर्म रे आसे मने करो एक्टिव वॉइस रो वर्ब हमरो गो एक्टिव वॉइस रो वर्ब हमरो गो हैला आमे जते बेले पैसिव वॉइस करिबा पैसिव वॉइस करिबा हैला भाव रो थर्ड फॉर्म आसे हैला ताहले गो रो थर्ड फॉर्म कोन गो वेंट गोन ताहले हमरो कोन हबो गोन हैला जदी एक्टिव वॉइस रे कोन ईट ईट थाए ताहले कोन पैसिव वॉइस रे कोन हबो वर्ब थर्ड ईट रो थर्ड नंबर कोन
10 eat at eaten hela etki clear complete hela hela to ethi dekhiba example एक्टिव वॉइस रे मु लिखली कोन आई ईट राइस हला तो यहा को जदी हम पैसिव वॉइस करिवा यहा को जदी हम पैसिव वॉइस करिवा कोन कोन एक्टिव वॉइस रे कोन जानितले ना कर्ता ऊपर गुरुत्व दिया जाए पैसिव वॉइस रे ले कोन कर्म ऊपर गुरुत्व दिया जाए हला एठी कोन जानितले ना एक्टिव वॉइस रो सब्जेक्ट जी है पैसिव वॉइस रे कोन बाय द्वारा ऑब्जेक्ट हुए हला तापरे एक्टिव वॉइस रो ऑब्जेक्ट जी है सी कोन पैसिव वॉइस रे सब्जेक्ट हुए ताले एक्टिव वॉइस रो हमरो ऑब्जेक्ट की है राइस ताले हमें फर्स्ट ताकु लिखिबा राइस राइस हला ताले हमरो कोन ईट ईट हला हमरो कोन भार तो ईट हमरो को फॉर्म रे अछि भाव रो हमरो केते चारोटा रूप रूप मधे रो को रूप रे ईट अछि माने को फॉर्म रे ईट अछि फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ ईट हला पिला हमरो कोन फर्स्ट फॉर्म रे ईट अछि ना नै हला तो हमें कोन जानि थिले एक्टिव वॉइस रो वर्ब जो रूप रे थिले मधे पैसिव वॉइस रे भाव रो थर्ड फॉर्म आसे बा भाव रो थर्ड रूप आसे हला तो ईट ईट हला मोर कोन फर्स्ट रूप एक्टिव वॉइस रो फर्स्ट रूप हला कोन ईट तो फर्स्ट रूप रे हेल्पिंग वर्ब कोन लागिवो इज एम आर ए तीनटा लागिवो तो ए तीनटा मध्ये रो कोटा इज एम राइस एम तो हेबोने एम हेबोनी आर हेबोने तो कोन हेबो इज ताहले कोन हला Rice is hello eat eat hela amar kon active voice ra ko first rup ra hoci to amo passive voice ra kon kariba sada bele na third rup ko aniba to eat ro third rup kon eaten eaten rice is eaten हला एतकि क्लियर तो एठी देखिबा कोन एक्टिव वॉइस रो सब्जेक्ट जी है आई आई हला कोन एक्टिव वॉइस रो सब्जेक्ट तो आमे कोन जानिथले एक्टिव वॉइस रो सब्जेक्ट जी है पैसिव वॉइस रे कोन बाय द्वारा ऑब्जेक्ट हुए हला तो एठी देखिबा एक्टिव वॉइस रो सब्जेक्ट ही की है आई हला तो पर बाय द्वारा आमे जानिसु हला ताहले एठी बाय आई रो ऑब्जेक्ट कौन मी आई रो ऑब्जेक्ट हला मी तो एक्टिव वॉइस हला कौन आई ईट राइस हला तो पैसिव वॉइस रे कौन हला राइस इज ईटन बाय मी पूरा क्लियर बुझी हला हला ओके तो अबे देखिबा हमें कौन सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट हला सब्जेक्ट आउ ऑब्जेक्ट हला सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट एबे देखिबा ताले हमरो सब्जेक्ट हला गुटे ही हीरो ऑब्जेक्ट हला कौन हिम हीरो ऑब्जेक्ट हला हिम तापरे सी सीरो ऑब्जेक्ट हला कौन हर
एच ई आर हार हला तापरे दे दे देर होला कौन देम देर होला देम तापरे आई आई रो होला मी वी वी रो होला आस ए एस तापरे यू यूरो यू रहिबो हला तो वॉइस चैप्टर पूरा क्लियर एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस केमती करा जाए ओके okay.